हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं पीछे तिराया है और ये तिराया काफ़ी ज़्यादा खतरनाक तिराया है। यहाँ पे दिन रात में आए दिन एक्सीडेंट वगैरह होते रहते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे कोई दुर्घटना ना हो, हमने यहाँ पे एरो का चिन्ह बनाया है ताकि कोई दुर्घटना ना हो और वाहन की रफ्तार धीमी हो जाए। तो दोस्तों हमारा काम अच्छा लगा हो तो शेयर फॉलो कमेंट जरूर करके जाए दोस्तों।